needs and head of international relations and head of international relations division at NCERT. She superannuated from NCERT in November 2022 after serving for 36 years. Prior to joining NCERT, she taught graduate, postgraduate students at the Lady Irwin College University, University of Delhi for 3 years. Professor Ahuja has visited more than 20 countries in Africa, Asia, and Europe for training teachers, head teachers, principals, and teacher educators, and educational administrators in the area of inclusive education. She has also conducted numerous training programs for training of teachers and principals of private and government schools in India for developing inclusive classrooms. She is a member of the advisory group of the UNESCO IBE and was advisor of UNESCO's most recent publication, Reaching Out to All Learners, a resource pack for supporting inclusion and equity in education. She reviewed the Education for All plans for 17 Asian and Pacific countries with a focus on the linkages between inclusion and the EFA. She has been a member of the working groups constituted by the Ministry of Education for developing e-content guidelines for children with special needs. She has contributed to many national and international research-based publications on education and school improvement for children with special needs. She is a founder and co-editor of Enabling Education Network Asia. She completed her schooling from American International School, Czech Republic, graduation from University of Delhi, post-graduation from MS University, Baroda, MEd and doctorate from Jamia Millia Islamia and Central University in New Delhi. Now I welcome you, ma'am, to start the session. We are very honored. We are very honored to have you for this session. Thank you, ma'am. Over to you, Anupam, ma'am. A very good afternoon to all those who are there. I have been here for some time. तो जो लोग आ गए हैं उनका जो नहीं आए उनका इंतजार ऑलमोस्ट कनेक्ट हो चुके हैं मैम हमारे 300 से थोड़ा ऊपर ही पार्टिसिपेंट है ज्वाइन कर लेंगे बट आई विल बिगिन एंड थैंक यू गुलशन ग्रेट गोइंग डॉक्टर गुलशन ग्रेट गोइंग ओके So, और एक खास ग्रुप के लिए हम लोग फोकस करेंगे जिसकी बात सुबह इनॉगरल में हुई थी नेहरू जी ने भी कहा था आपको कि कुछ बच्चे ऐसे हैं जो हमारे स्कूल में आते ही नहीं है अभी भी और उनका नंबर कई मिलियन है हमारी पॉलिसी कहती है और कुछ बच्चे आते हैं ज्वाइन करते हैं लेकिन कुछ महीनों में कुछ सालों में नेटवर्क इशू है इस तरफ हमारा स्कूल का सिस्टम उनको पसंद नहीं आता क्योंकि क्या हमने उनको पुश आउट कर सॉरी Am I audible to everybody? सबको सुनाई दे रहा है Just give me a thumbs up अगर सुनाई दे रहा है audible? Okay, so I'll continue. तो मैं कह रही थी कि कुछ बच्चे ऐसे हैं जो हमारे स्कूल में ज्वाइन करते हैं मगर पतली गली से किस वक्त निकल जाते हैं हमें पता ही नहीं चलता तो उनको हम टेक्निकली कहते हैं ड्रॉप आउट लेकिन क्या वो एक्चुअली ड्रॉप आउट हुए कि हमने उनको पुश आउट कर दिया ये बहुत गंभीर प्रश्न है क्योंकि बहुत लोग कहते हैं ड्रॉप आउट शुड बी रीनेम्ड एज पुश आउट तो हम
ऐसी डिजिटल टेक्नोलॉजी को यूज करें कि ये जो ड्रॉप आउट है और जो ये डाइवर्सिटी है हमारी क्लास में बच्चों की, इनकी शिक्षा में हम क्वालिटी ला सके। और ये उबे ना नेटवर्क के थोड़ा सा ग्लिच है, मैं अभी कनेक्ट कर रही हैं। आप सब लोग जुड़े रहिए प्लीज। आई वॉज टेलिंग ऑल ऑफ यू कि बहुत सारे बच्चे हमारे देश में जिनको हम ड्रॉप आउट कहते हैं, एक्चुअली वो ड्रॉप आउट नहीं है। अगर हम क्लोजली देखें, कुछ हम करते हैं स्कूल में जिस वजह से उनको स्कूल में रहने का आनंद नहीं मिलता और वो कोई बहाने ढूंढ के स्कूल छोड़ने का निर्णय ले लेते हैं स्वयं ही, या माँ बाप को बोलते हैं पेट में दर्द है, आज यहाँ ये हो गया वो हो गया, कोई बहाने ढूंढते हैं और वो स्कूल्स के पुश आउट स्टूडेंट्स की कैटेगरी में आ जाते हैं। तो आज हम 3:30 बजे तक ये मिलकर, एक बहुत गंभीर विषय है कि दिव्यांग और डाइवर्स लर्नर्स जो हमारी सिस्टम में क्लासरूम में आज कल हैं बच्चे, उनको हम किस तरह बाकी बच्चों के साथ टीचर्स को मोटिवेट करें कि टेक्नोलॉजी को यूज करके वो उनको मेनस्ट्रीम एजुकेशन रेगुलर क्लासरूम्स में, वहां पर स्पेशल टेक्नोलॉजी ना यू नहीं यूज होगी, जरूर होगी, लेकिन कैसे स्पेशल स्कूल्स में जो भी स्टाफ है वो रेगुलर स्कूल्स में उनके साथ मिलकर बच्चों की नीड्स को केटर कर सके बाय यूजिंग डिजिटल टेक्नोलॉजी। तो ये मेन फोकस है हमारे आज के टॉक का। मैंने एक पीपीटी बनाई है और वो मैं यूज करूंगी, लेकिन उससे पहले आपको दो एक बहुत महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट जिसका अमरेंद्र बेहरा जी ने सुबह जिक्र किया था, उसका मैं विजुअल आपको पहले दिखाती हूँ और फिर बताऊंगी कि उसको आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते। ये है वो डॉक्यूमेंट, इफ यू कैन सी इट क्लोजली, दिस इज व्हाट इट लुक्स लाइक। व्हाई आई वांटेड टू शो यू द कवर पेजेस, कि कई बार कवर बुक पड़ी होती है, हमारे पास इतना फोकस नहीं टाइम का होता कि हम टाइटल के साथ बुक को रिलेट कर सकें। ये डॉक्यूमेंट हमारे एनसीईआरटी सीआईटी वेबसाइट पर भी है और एमओई की वेबसाइट पर भी। क्या है ये डॉक्यूमेंट और इसका क्या टाइटल है? द टाइटल ऑफ दिस डॉक्यूमेंट इज गाइडलाइंस। लेट्स रिमेंबर द टाइटल इटसेल्फ सेज गाइडलाइंस। ओके, व्हेन वी से गाइडलाइंस वी मीन that they give you some direction. We are not trying to say that they are पत्थर की लकीर. पत्थर की लकीर नहीं है ये. ये हमें एक दिशा दिखाते हैं किसके लिए? For developing e-content for children with disabilities. अब आपकी क्लास में अगर बच्चे हैं जिनका जिनको आप उनके सर्टिफिकेट को देख के कह सकते हैं कि वो डिसेबल्ड हैं, या उनकी पढ़ने लिखने की तरीके से आप को लगता है कि बाकी बच्चों की तरह ये नहीं है, इनके सीखने की पेस स्लो है, या इनकी सोशल रिक्वायरमेंट्स है कुछ, या ये मैं जब बोलती हूँ मेरी मुंह की तरफ नहीं देखता, क्यों? क्योंकि इसको मेरी भाषा समझ नहीं आती, या ये मेरे मुंह की तरफ बहुत ध्यान से देखता है क्योंकि ये तो लिप रीड कर रहा है और कोशिश कर रहा है
समझने के लिए कि मैं क्या बोल रही हूँ, क्योंकि ये सुन नहीं सकता। और कुछ बच्चे जिनका मुंह नीचे ऐसे सर गिरा हुआ है क्योंकि उनकी दृष्टि ही सही नहीं है, ठीक नहीं है, तो वो आपकी तरफ देख ही नहीं रहे हैं। तो आप बोल रहे हैं, आप ब्लैक बोर्ड पर भी लिख रहे हैं, लेकिन वो सिर्फ सुन रहे हैं आपकी बातें, ना वो आपकी रहे हैं, ना ब्लैक बोर्ड पे जो लिखा जा रहा है उसको पढ़ सक रहे हैं। तो इस तरह के बच्चे जो डाइवर्स नीड्स के साथ आते हैं, सिर्फ डिसेबल नहीं, इस ग्रुप में बहुत सारे बच्चे हैं। हमारी पॉलिसी ने अब उनका बहुत अच्छे से डिस्क्राइब किया है उनके बारे में। इन सभी बच्चों की बात हम करेंगे जब हम डिजिटल टेक्नोलॉजी की बात करें। मैं उस बच्चे की भी बात कर रही हूँ जो आप अगर एक टीचर एडुकेटर है तो आपको टीचर बताती है कि सर वो तो 5 मिनट नहीं बैठ सकता एक सीट पे, उसको ना कुछ होता है, वो उठ के इधर कूदता है, उधर जाता है, किसी को डिस्टर्ब करता है। तो उसको मैं ऐसे हाइपर एक्टिव बच्चे को या जिसका अटेंशन स्पैन बहुत कम है, उसको मैं बाकियों के साथ कैसे पढ़ाऊं? ये जो सवाल है आज के सेशन में हम इनको एड्रेस करेंगे। और जैसे मैंने आपको शुरू में ही बताया, एक बहुत महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट ड्यूरिंग कोविड पीरियड, उससे थोड़ा पहले मिनिस्ट्री ने एक बहुत सीनियर लोगों की कमिटी बनाई थी और इसमें हमने 21 के 21 डिसेबिलिटीज को कवर किया है। कि जो बच्चे इस डिसेबिलिटी कैटेगरी में आते हैं, उनको हम उनके लिए रखें, कैसे बनाएं और कैसे उसको यूज करें, सब डिटेल इस डॉक्यूमेंट में दिया हुआ है। तो मैं फर्दर अपनी डिस्कशन को आगे लेके जाती हूँ। अगर आपकी कुछ सवाल आपको बहुत प्रेसिंग लग रहे हैं तो आप चैट बॉक्स में लिख सकते हैं। आई विल कीप एन आई ऑन द चैट बॉक्स एंड आई विल ट्राई टू एड्रेस योर इश्यूज। यू कैन ऑल्सो आस्क योर क्वेश्चंस ऑन माई ईमेल लेटर, और हम साथ साथ एंड में भी मैं 2-3 क्वेश्चंस ले सकती हूँ। सो यू विल हैव टू कंसंट्रेट ऑन व्हाट आई स्पीक। एज इंदुजी सेड टुडे, आज के हमारा दिन ज्यादा बेस्ड है ऑन व्हाट वी वांट टू टेल यू। हैंड्स ऑन हम इंक्लूड करेंगे कल से ज्यादा। सो अब मैं फोकस इस प्रीएम्बल से आई विल गो ऑन टू माय पीपीटी to share more thoughts. So let me start by Gulshan. Dr. Gulshan is going to help me with my PPT. Let me begin first by focusing on the title of what I have to speak on, which I've already told you, digital use of digital technology for children with special needs. So jaise maine term use kiya children with special needs, pehla sawal aata hai, ये कौन है बच्चे? Who are children with special needs? Now, this is something that I will include in my PPT and focus on. What does the RPWD, how are children with special needs defined in the RPWD Act? And who are they? We will look at them closely. We will then go on to talk about the salient features of the RPWD Act. Now, you may know about this act. आपको सुबह बताया गया कि 2016 का में RPWD Act आया हमारा। इसमें 7 disabilities पहले वाले act में थी, अब 21 disabilities का focus है, उसके बारे में हम बात करेंगे। Technology और NEP, उसको हम closely देखेंगे। हम ये भी देखेंगे सब मिलकर, आप अपने स्टेट्स के एक्सपीरियंसेस आपको मालूम है कि हम इंक्लूसिव एजुकेशन को कैसे और धक्का दें, कैसे और प्रमोट करें। हम यूडीएल की बात हुई थी सुबह इनॉग्रेशन में, यूडीएल को क्लोजली देखेंगे और कैसे हम डिजिटल इनिशिएटिव्स प्लान करें और असिस्टिव टेक्नोलॉजी को यूज करें ताकि हम हर बच्चे को अपनी क्लास में उसको रीच आउट कर सकें और उसके पोटेंशियल को
अनफोल्ड कर सके। हमारे पास कोई भी बच्चा जो आए वो अपनी क्षमता के अनुसार अपनी एजुकेशन को स्टार्ट करे, प्रोग्रेस करे और कंप्लीट करे, ये हमारा फोकस है। और जब वो ये जर्नी ले वो खुश रहे, कभी भी स्ट्रेस में ना हो, कभी भी उसको ऐसा ना लगे कि हम उस पर पूरा ध्यान नहीं दे रहे। तो ये जो बहुत इम्पोर्टेंट मुद्दे हैं क्वालिटी एजुकेशन के, ये हम इन इस पीपीटी की कई सारे से पर फोकस करते हुए मैं आपको इस जर्नी में लेके जाऊंगी समझने के लिए कि डाइवर्सिटी को हम क्यों हैंडल करना जरूरी है और कैसे करें टेक्नोलॉजी को। नेक्स्ट वन, तो नेक्स्ट स्लाइड में जैसे जो टेक्नोलॉजी का हम यूज की बात कर रहे हैं, उसमें हम ये देखना चाहेंगे सबसे पहले कि ये बच्चे कौन है। तो जब अगर स्पेशल नीड्स की बात करूं, सबसे इंपॉर्टेंट बात सोचने के लिए पहले आप हैं, चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स ऑलरेडी आर देयर इन आवर क्लासरूम। सो वी विल आई विल हाईलाइट द एनईपी प्रोविजंस एंड आई विल ऑल्सो टॉक अबाउट हाउ वी कैन गिव इंक्लूसिव एजुकेशन अप्रोच। वी विल अंडरस्टैंड टूगेदर वॉट यूडीएल अप्रोच इज ऑल अबाउट और हम कैसे प्रमोट करेंगे टेक्नोलॉजी का यूज करके सब बच्चों के लिए, एंड कैसे हम डिजिटल इनिशिएटिव्स इंप्लीमेंट करें, डिजाइन करें और इंप्लीमेंट करें इन बच्चों के लिए, और असिस्टिव टेक्नोलॉजीज का सपोर्ट हम कैसे लें। सो नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। लेट्स लुक एट आइडेंटिफाइंग चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स। नेक्स्ट वन, चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स की जब हम बात करते हैं, आपको टीचर्स ने बताया होगा कि हमने करिकुलम को अडाप्ट, वो हम नहीं पढ़ा सकते। तो जब टेक्नोलॉजी को हम यूज करें, हम कैसे अडाप्ट करें करिकुलम को, ये बताइए टीचर्स कहेंगे। टीचिंग मेथोडोलॉजीज कौन सी अडॉप्ट करें और क्लासरूम ऑर्गेनाइजेशन को कैसे हम बदलें, जिसमें कि हमें शायद ह्यूमन रिसोर्स भी और चाहिए होगा, हमें मटेरियल रिसोर्सेज भी चाहिए होंगे, ताकि ये बच्चे अपने पोटेंशियल को अनफोल्ड कर सके। तो इस इन तीन चीजों की बात आपके साथ टीचर्स जरूर करते होंगे। सो दे आर राइट व्हेन दे आर सेइंग दैट द करिकुलम नीड्स टू बी अडॉप्टेड, द टीचिंग मेथोडोलॉजी नीड्स टू बी अडॉप्टेड, एंड विच वी आर नाउ सजेस्टिंग दैट यू यूज टेक्नोलॉजी and we organize the classrooms better. Now, children with special needs include who all? Children with disabilities. Aur kitni disabilities hai? Aap log jante hai? 21. Okay? Which are now legally accepted by our system as per the RPWD Act. Toh, koi bhi parent aapko aakar keh sakta hai कि आपने एस सी आर टी में मैनुअल बनाया, क्या उस मैनुअल में मेरे बच्चे की नीड्स के बारे में आपने डिस्कस किया है? तो आप नर्वस मत होइए, आप मत कहिए कि नहीं किया। क्यों? मैं आपको स्पष्ट बता रही हूं, अगर आपने कहा कि नहीं हमने तो नॉर्मल बच्चों के लिए ये मैनुअल बनाया है, तो वो दिन दूर नहीं है जब पेरेंट्स हमें लीगली चैलेंज कर सकते हैं
नहीं, जो भी आप चाहे वो टीचर्स की हैंडबुक हो, आपको और मुझको ये अनिवार्य है कि हम 21 की 21 डिसेबिलिटीज की बारे में उसमें जरूर कवर करने का इंक्लूड करें. इट इज अ लीगल एक्ट. लीगल एक्ट जब होता है वी कैन बी पनिश्ड एंड टेकन टू कोर्ट इफ वी डू नॉट अटेंड टू देम. सो देयर फोर इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड दैट चिल्ड्रन विद डिसेबिलिटीज इंक्लूड चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स इंक्लूड चिल्ड्रन विद डिसेबिलिटीज. दे इंक्लूड चिल्ड्रन हु एग्जिबिट बिहेवियर विच डिस्टर्ब्स द रूटीन ऑफ द क्लास एंड दे ऑल्सो इंक्लूड चिल्ड्रन हु कम फ्रॉम दी सोशो इकोनॉमिकली डिसएडवांटेज ग्रुप्स. दी पॉलिसी क्लियरली सेज दैट दे आर ऑल्सो पार्ट ऑफ चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स. तो आई वॉन्ट यू टू थिंक ऑफ दिस वेरी क्लोजली. चिल्ड्रन विद डिसबिलिटीज आई से चिल्ड्रन हु हैव अदर बिहेवियरल इश्यूज अटेंशन डेफिसिट डिसऑर्डर्स एंड मे डिस्टर्ब रूटीन ऑफ द क्लास हैविंग डिफिकल्टी इन एक्सेसिंग रेगुलर स्कूलिंग. अगर वो नहीं आ सकते स्कूल में तो वो जिनको एक्सेस की प्रॉब्लम है वो भी चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स की कैटेगरी में आते हैं. ये बात समझनी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज जब आपको टीचर्स बोलें कि मेरा बच्चा डिसेबल्ड है मैं इसको CWSN की कैटेगरी में रखूं कि ना, तो आप क्लियरली डायरेक्शंस दे सकते हैं. यस, एज पर डेफिनेशन चिल्ड्रन विद डिसेबिलिटी. तो क्लियरली बी विद मी एंड इन टर्म्स ऑफ थिंकिंग एंड पासिंग ऑन द मैसेज. चिल्ड्रन जस्ट एन एक्रोनिम. कई बार मिसिंग कितने हैं आपके? 8, 4 की 2. तो ये जो भाषा है ये हमें अब नहीं करना. टीचर्स को भी कहना है कि जब देम जस्ट लाइक अदर चिल्ड्रन दे आर चिल्ड्रन फर्स्ट एंड देन देयर स्पेशल नीड. सो इन अदर वर्ड्स अगर कोई ब्लाइंड बच्चा है तो उसको हम CWSN या सूरदास कहकर ना बुलाएं क्योंकि खासियत एक है उसका लर्निंग स्टाइल बाकियों से डिफरेंट. तो उसका लर्निंग स्टाइल उसको टैक्टाइल फॉर्म में जब चीजें होंगी या ऑडियो फॉर्म में जब डिजिटल प्रोग्राम्स होंगे तो उसको समझ आएंगे. वो अगर स्पेशल नीड का बच्चा है बहरा जी ने कहा था उसका उतना ही राइट है. आपकी जो डिजिटल टेक्नोलॉजी का प्रोग्राम आप बना रहे हैं उसका उतना ही राइट है उसको एक्सेस करने का जितना बाकी बच्चों का है. तो इसलिए आपको अपना उसका और आपको याद रखना है कि वो पॉजिटिव टर्मिनोलॉजी को हम कभी ना भूलें. वी कॉल हिम अ चाइल्ड विद विजुअल डिफिकल्टीज. वी डोंट इवन कॉल हिम अ चाइल्ड हु इज ब्लाइंड बिकॉज ब्लाइंड की कॉनोटेशंस कभी कभी ये हो जाती है कि वो साइंस नहीं पढ़ सकता, वो डिजिटल टेक्नोलॉजी नहीं यूज कर सकता. ये जो परसेप्शंस हैं वी हैव टू डू अवे विद देम. सो व्हाट एवर वी डू वी फर्स्ट रिमेंबर टू यूज द नेम ऑफ द चाइल्ड व्हाइल टॉकिंग टू हिम एंड वी टॉक टू हिम यूजिंग अ पॉजिटिव टर्मिनोलॉजी इन द हेड एंड नॉट समवन हु डज नॉट हैव दीज मेनी लर्निंग स्किल्स. दैट इज द एसेंस ऑफ इंक्लूजन.
जो आपको बाकियों को पास ऑन करना है, और जब आपको मटेरियल बनाना है ई कंटेंट, ये चीज का ध्यान रखना है. टेक्नोलॉजी इज नॉट बीइंग काइंड टू मी, मेरी पीपीटी नहीं दिख रही है और स्लो चल रहा है, लेकिन डॉक्टर गुलशन इज ट्राइंग हर बेस्ट एंड सो एम आई टू एडजस्ट द सिचुएशन. वी विल नाउ कम टू द नेक्स्ट वर्जन ऑफ व्हाट आई हैव टू से. I will open my PPT on my So let us now try to see the having understood this, अब हम देखते हैं कि RPWD Act जो एक लैंडमार्क एक्ट जो अभी 2016 में उसको हमने लागू किया है, इसका एम क्या है? इसका एम बेसिकली है हर बच्चा अपने आप को स्कूल का हिस्सा समझे और किया गया है कि डिसेबिलिटी मुझे अपना मटेरियल बनाना है. हमारा एक्ट, ये जो आरपीडब्ल्यूडी एक्ट है, इसमें आर्टिकल है 140, और वो कहता है बहुत इंपॉर्टेंट चीज. यस, ये स्लाइड आ गई है. वो कहता है लास्ट बुलेट पॉइंट पे मैं अभी हूं. वो कहता है कि इंडिया में एक्सेसिबल फॉर्मेट में होना चाहिए. इन अदर वर्ड्स, एक लीगल एक्ट कह रहा है कि केवल प्रिंट किताबें देखकर हम पल्ला नहीं झाड़ सकते. हम बच्चों को सिर्फ दिया, अब बच्चों का सेशन शुरू हो गया. नो, प्रिंट इज ओनली पार्ट of the material that we can now think of as teaching learning material. So all content should be available, as I said, in audio form. All content, okay, mind you, print and electronic media must be in accessible format. Then the act, I'm going to the bullet points so that we don't reduce the act's emphasis. Further says, persons with disability, by providing audio description, subah baat hui thi, sign language interpretation, and closed captioning. Amrinder ji ne kaha tha, ab hum koi bhi cheez dikhaye, uska niche subtitling aa jata hai. Right? अब आपको जो भी चीज वीडियो चलाएं, उसमें आपको बच्चों को सबटाइटल के बिना नहीं चला सकते. ये हमारा लीगल एक्ट कह रहा है. और कोई भी अगर हम चीज खरीदते हैं मार्केट से, इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट खरीदा, वो भी वो कहता है यूनिवर्सल डिजाइन की तरह उनकी पैम्फलेट्स होनी चाहिए, सबके लिए एक्सेसिबल. तो अब आप समझिए कि कैसे ये एक्ट एम्पावर करता है उनका, किनको? उन बच्चों को जिनको डिसेबिलिटी, उनको प्रोटेक्ट करता है. आपका एक चैट बॉक्स में क्वेश्चन है, आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट द ऑर्गेनाइजर फर्स्ट ऑफ ऑल टू रिजॉल्व द टेक्निकल इशू. ओके, वी आर लुकिंग इनटू इट. आप सुन नहीं सक रहे क्या मेरा?
हाँ बहुत सारे लोग लिख रहे हैं. नो मैम, वो दे कांट हियर मी, सुनाई दे रहा पर वो कह रहे नहीं सुन रहा, नॉट क्लियर एट है. ऑल. नो मैम, वॉइस इज ब्रेकिंग, देर आर मेनी ग्लिचेस, सुन नहीं रहा. उनकी एंड में भी हो सकता है उनकी कुछ एंड हो रहा है या ऑडिबल इक्वेस का मतलब हमारा इंटरनेट ठीक है. एट योर एंड. हमारे यहाँ से सम ऑफ यू आर सेइंग कि वॉइस इज नॉट क्लियर, वॉइस इज ब्रेकिंग, वी आर मेकिंग अ नोट ऑफ इट. लेकिन सम ऑफ यू आर ऑल्सो सेइंग दैट द वॉइस वीडियो बोथ आर गेटिंग स्टक अप. तो हो सकता है द प्रॉब्लम ए ऑल्सो बी एट योर एंड. तो प्लीज ट्राई टू लुक एट योर एंड और एज वो वेल. अपना वीडियो बंद कर दे और टू मेक अगर इट वीडियो ऑन है इजी, तो बात आप करो. अपना वीडियो बंद कर सकते हैं फॉर सम टाइम, देन यू बिल्कुल भी ऑडियो नहीं है. तो वीडियो बंद करके देखिए, प्लीज ट्राई टू स्विच ऑफ योर वीडियो. हाँ मेरा भी बंद, आई एम क्लोजिंग माई वीडियो ऑल्सो. यू मे स्विच ऑफ योर वीडियोज प्लीज, इट मे हेल्प इन ट्रांसमिटिंग द वॉइस टू यू. जो वीक सिग्नल है वीडियो इज स्विच ऑफ बट स्टिल नॉट क्लियर. यस मैम, कैमरा स्विच करने से ऑडियो क्लियर हुआ. नहीं वो तो वैसे ही बता रहे हैं. इज इट बेटर नाउ? यस ओके गुड. सो लेट्स प्रोसीड. सो आई होप ऑल ऑफ बेटर. ओके थैंक यू. ओके दैट्स गुड. ऑलराइट, सो वी हैव अ लॉट ऑफ टाइम, नॉट टू वरी. थोड़ा करें मगर सुथरा करें और साफ सुथरा समझे. ओके नो प्रॉब्लम. सो लेट्स प्रोसीड फर्दर, लेट्स गो टू द नेक्स्ट स्लाइड. आई वॉन्ट टू स्टिक टू द स्लाइड सो दैट यू कैन यूज इट लेटर ऑल्सो एंड वी आर देन फोकस्ड. अब जो 21 डिसेबिलिटीज की बात हो रही है, ये स्लाइड में मैंने सारी डिसेबिलिटीज के नाम लिखे हैं ताकि आपके पास जब कोई आए आपको क्लियर हो कौन सी डिसेबिलिटी. जो डॉक्यूमेंट की मैंने शुरू में बात की वो ये पांच, 21 की 21 डिसेबिलिटीज पांच एरियाज में ग्रुप करके हमने कवर किए हैं कि आप अपना ई कंटेंट कैसे बनाए. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. आपने देखा कि 21 डिसेबिलिटीज जो मैंने अभी आपको दिखाई उनमें से कुछ ऐसी हैं जिनका एजुकेशनल फोकस नहीं है, जैसे कि एसिड अटैक विक्टम. आप कहेंगे मैम वो डिसेबिलिटी तो नहीं है. है, अगर एक लड़की पर अटैक हुआ है जो उसको इमोशनल ट्रॉमा, जो उसको डिसफिगरमेंट का इम्पैक्ट, जो सहानुभूति नहीं मिली या ओवर मिली उसका इम्पैक्ट, वो सब असर करेगा क्लास की लर्निंग पर. तो आपको कुछ डिसेबिलिटीज 21 में से ऐसी दिखेंगी जो आपको लगेगा उनका डिसेबिलिटी से दूरों दूर दूर लेना देना नहीं. जैसे सिकल सेल एनीमिया एक कैटेगरी है. तो आप में से कुछ पूछेंगे कि मैम हम समझाते वक्त टीचर्स को क्यों बताएं कि सिकल सेल एनीमिया एक डिसेबिलिटी है. आपने समझना जरूरी है कि जिस बच्चे का ब्लड ट्रांसफ्यूजन होता है वो कभी कभी 15 दिन स्कूल में नहीं आता, क्योंकि पहले ब्लड ट्रांसफ्यूज हुआ उसके बाद उसकी इम्यूनिटी कम रहती है तो माँ बाप उसको स्कूल नहीं भेजते, क्योंकि और कुछ नहीं तो जुकाम खांसी उसको फटाफट पकड़ लेगी, या कुछ भी हवा में वायरस है वो तुरंत उसको पकड़ लेगी. तो डॉक्टर्स कहते हैं ब्लड ट्रांसफ्यूजन के बाद 10-12 दिन बच्चे को मत भेजिए. तो जो बच्चा फ्रीक्वेंटली सिकल सेल एनीमिया की वजह से बार बार ब्रेक्स लेगा स्कूल से, उसकी एजुकेशन तो डिस्टर्ब होगी ना. तो इसलिए हमने उन बच्चों को भी इन 21 में इंक्लूड किया है. इसी तरह आप बाकी 21 की सारे नाम अच्छे से समझिए
और उन पर फोकस रखना जब हम इंक्लूजन की बात करें या जब हम डिजिटल टेक्नोलॉजी को यूज करने की बात करें, हम ये सब डिसेबिलिटीज की समझ लेकर आगे चलें। हमारी पॉलिसी बहुत क्लियरली बार बार कहती है कि हमें टेक्नोलॉजी का बहुत एक्सटेंसिव यूज करना चाहिए, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में, लैंग्वेज के बैरियर्स को कम करने में और दिव्यांग जन को रीच आउट करने के लिए। जो भी हम सॉफ्टवेयर यूज करें वो हम एंश्योर करें कि सब मेजर इंडियन लैंग्वेजेस में वो हो और एक्सेसिबल हो। जो भी हम टीचिंग लर्निंग ई कंटेंट बनाएं वो हम सारे स्टेट्स ये दृढ़ लेकर चले कि हम अपने रीजनल लैंग्वेजेस में बनाएंगे। ये सब क्लॉजेज हैं एक्ट। इसी तरह मैंने इस स्लाइड में और कुछ जो क्लॉज नंबर भी दिया है और एक्ट का डिस्क्रिप्शन एक लाइन में दिया है। क्यों ये जानना जरूरी है? क्योंकि अगर आपसे कोई कहे कि मैम या सर आप इतना एम्फेसिस क्यों दे रहे हैं टेक्नोलॉजी पे, हमारे बच्चों के पास तो अभी स्मार्टफोन्स भी नहीं है, टैबलेट्स भी नहीं है, तो आप इतना जोर क्यों दे रहे हैं? आप उनको सिंपल आंसर दीजिए, मैं इतना जोर इसलिए दे रहा हूं क्योंकि ये एक्ट में है, ये हमारी पॉलिसी में है और मैं एक विजनरी टीचर एडुकेटर हूं। मुझे पता है कि हम फेस टू फेस मोड में और सिर्फ जो हम जिस तरीके से पढ़ाते आए हैं उस तरीके से अगर हम पढ़ाते रहेंगे तो हम सबको रीच आउट नहीं कर सकते। और दिव्यांग यंग बच्चों का सीखना बहुत हद तक इम्प्रूव होगा अगर हम राइट टेक्नोलॉजी का यूज करें। सम पीपल आर सेइंग स्लाइड मूव नहीं हो रही है। आई हैव जस्ट कम टू आई एम टॉकिंग अबाउट द स्लाइड विच सेज नेशनल एजुकेशन पॉलिसी फोकस ऑन डिजिटल टेक्नोलॉजी। आई होप यू कैन ऑल सी दैट। आई एम नाउ गोइंग टू गो टू द नेक्स्ट स्लाइड। यू मे लुक एट वॉट द क्लॉजेज आर इन ग्रेटर डिटेल लेटर ऑन। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। Yes, registration will be considered session-wise. Please concentrate on the talk. Do not distract yourself for registration. Okay. Now, let's look further. As I said, SEDGs ka maine naam liya tha. Socio-economically disadvantaged groups. Agar main ladki hoon, to maine duniya mein aane ke liye भगवान जी से नहीं कहा था कि मुझे गरीब घर में लड़की बनाकर भेजो। ओके, मैंने नहीं ये निर्धारित किया था बच्चा कह सकता है कि मैं शेड्यूल्ड कास्ट फैमिली में पैदा हूं। मैंने ये नहीं निर्धारित किया था कि मैं एक उस विलेज में मेरा जन्म हो जिसकी जिस विलेज में एक पहाड़ी में केवल 3 घर हैं। मैंने ये नहीं निर्धारित किया था कि मेरी लेफ्ट लेग राइट लेग से छोटी हो और मैं भाग ना सकूं बाकी बच्चों की तरह। इसी तरह मैंने किसी गरीब घर में पैदा होकर जिसमें जिसने जिसके किसी एक रिलेटिव ने मुझे ट्रैफिकिंग की लिस्ट में डाल दिया या कुछ ऐसा विलेज में तूफान आया कि मेरे दोनों माँ बाप पानी में बह गए। ये सब चीजें कोई निर्धारित नहीं करता। इन अदर वर्ड्स, इफ अ चाइल्ड इज एन ऑर्फन या माइग्रेंट हिज पेरेंट्स आर माइग्रेटिंग फ्रॉम वन कम्युनिटी टू फ्रॉम वन रीजन टू अनदर और वो अछूत परिवार में पैदा हुआ। आजकल ये शब्द नहीं यूज करते, आजकल तो हम इलिटरेट भी नहीं यूज करते, हम शब्द यूज करते हैं नॉन लिटरेट कि अगर मैं नहीं पढ़ पाया तो ये अपॉर्चुनिटी की कमी थी, मेरी कमी नहीं थी। तो ये सब जो भिन्नता की मैंने अभी बात की, ये किसी बच्चे ने भगवान से मांग कर नहीं ली। सो द पॉलिसी सेज कि जो भी बच्चे हमारे
तो जो इकोनॉमिकली डिसएडवांटेज ग्रुप में आते हैं, जैसे मैंने अभी समझाया, उनको भी हमें उतना ही फोकस देना है जितने की और बच्चों को हम देते हैं। बहुत क्लियर है, क्यों? क्योंकि किसी ने ये मांग कर नहीं लिया, राइट? तो सेपरेट स्ट्रैटेजीज पॉलिसी कहती है फॉर्मुलेट करिए ताकि हम इनको फोकस्ड अटेंशन दे सके, ताकि सालों का जो गैप है जो एग्जिस्ट करता है, इनमें से बहुत सारे बच्चे फर्स्ट जनरेशन लर्नर्स है, इनके माँ बाप कभी स्कूल में नहीं आए, किसी ने सोचा नहीं कि इनको टेक्नोलॉजी का यूज से पढ़ाए, तो ये जो गैप्स एग्जिस्टिंग है इनको हम नैरो कर सकते, इनको हम कम से कम कर सकते, ये हमारी पॉलिसी का फोकस है। तो अभी तक मैंने क्या किया है, मैंने आपको बताया है कि हमें डिजिटल टेक्नोलॉजी बनाने के गाइडलाइंस अवेलेबल हैं। अभी मैंने आपको बताया है कि हमारा लीगल सिस्टम भिन्नता को कैसे देखता है जो डाइवर्सिटी क्लास में है, और मैंने अभी आपको बताया है कि हमारी पॉलिसी क्या कहती है भिन्नता के बारे में। एक लाइन में अगर मैं अपनी बात का निचोड़ निकालूं तो वो ये है कि यू एंड आई हैव टू वर्क फॉर ऑल चिल्ड्रन, वी कैन नॉट लीव एनी चाइल्ड बिहाइंड। जो भी हम सोचे हमें सब बच्चों के लिए सोचना है, और हमारे लिए कोई बच्चा भिन्न इस तरह से नहीं है कि मैं इसको पढ़ाने का अभी नहीं सोचूं। दिस इज द फोकस ऑफ माय द प्रियम्बल ऑफ व्हाट आई वांट टू टेल यू टुडे। लेट्स गो ऑन फर्दर। द नेक्स्ट स्लाइड टॉक्स अबाउट व्हाट द पॉलिसी सेज अबाउट सपोर्टिंग दीज चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स। आई रिपीट, एनी चाइल्ड हु हैज अ स्पेशल नीड इज एज इंपॉर्टेंट फॉर यू as the child who is next to him who may not have a special. जब हम special need की बात करते हैं, हम ये भी कहते हैं कि किसी को किसी वक्त भी कोई special need हो सकती है। अभी मैं आपसे बहुत अच्छे से बात कर रही हूँ, अभी मैं घर जाते हुए मेरा driver मेरी गाड़ी किसी के साथ bang कर दे, तो हो सकता है जो next session में लेने आऊँ उसके bang करने की वजह से मैं wheelchair user हूँ। तो खुदा ना खास्ता ऐसा हो, किसी के साथ भी हो, लेकिन द वर्ल्ड इज अनप्रिडिक्टेबल। जो गाजा में हुआ किसी ने मांगा नहीं था, जो अभी रशिया वॉर हो रहा है बिटवीन टू कंट्रीज किसी ने मांगा नहीं था, इसी तरह हिरोशिमा किसी ने मांगा नहीं था, राइट? सो द वर्ल्ड हैज ऑलवेज बीन अनप्रिडिक्टेबल, द वर्ल्ड विल कंटिन्यू टू बी अनप्रिडिक्टेबल। हाउ डू वी सपोर्ट चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स इज वॉट The next slide tells you. Please look at it closely in the next on your own. We are talking about alternative schooling here. We are talking about assistive devices which help to orient parents also. What are the enabling mechanisms? ये सब बहुत important aspects हैं. छोटा छोटा मैंने संक्षेप में इसका वर्णन किया है ताकि आप अपने teachers के साथ ये discuss कर सकें कि ये सब policy कहती है. नेक्स्ट वन प्लीज। ये भी उसी कैटेगरी में जो सुबह बात हुई थी, तीन वर्ड्स की, क्वालिटी, इक्विटी। तो इक्विटी क्या है उसका वर्णन पॉलिसी कैसे करती है वो सब मैंने इस स्लाइड में दिया है। जो मैं बोल चुकी हूँ उससे आपको आराम से ये समझ आ जाएगा। द पीपीटीज विल बी सेंड टू यू, यू कैन स्टडी नेक्स्ट। लेबर्स की भी करते हैं। अब हम नेक्स्ट स्लाइड में जाने के लिए थोड़ा सा हमें वेट करना पड़ेगा बिकॉज नेक्स्ट नेक्स्ट वन हम जेंडर की कंसर्न्स इस स्लाइड में बता रहे हैं, वो भी पॉलिसी में मैंने डिस्कस कर लिए हैं। थोड़ा सा अब समय देते हैं, कोई भी आपको पूछेगा कि इंक्लूसिव एजुकेशन का डंका पॉलिसी और लीगल एक्ट क्यों बजा रहे हैं, ये जानना आपके लिए बहुत जरूरी है। बिकॉज जब आप अपना डिजिटल
टेक्नोलॉजी का यूज की बात करेंगे, बहुत सारे लोग आपको कहेंगे कि इन बच्चों को हियरिंग इम्पेयर्ड स्कूल में जाना चाहिए, इनको इंटेलेक्चुअली चैलेंज बच्चों के साथ मिक्स मत करिए, ना वो पढ़ सकेंगे ना ये पढ़ सकते। ऑफ माई टॉक आई एम कमिंग टू, एंड आप बिल्कुल अलर्ट होके ये तीन बातें समझिए जो मैं बताना चाहती हूँ अभी, जो निष्कर्ष है रिसर्च का। रिसर्च दुनिया भर की तीन चीजों पर हमें सोचने पर मजबूर कर रही। रिसर्च का निष्कर्ष कहता है कि जब भिन्नता हमारे क्लास में होती है तो हमारे लिए ये बहुत अच्छा है। अब ये बहुत कॉन्ट्रेरी है टू व्हाट वी थिंक। हम क्या सोचते हैं, हियरिंग इम्पेयर्ड है, हियरिंग इम्पेयर्ड वाली टीचर जिसको साइन लैंग्वेज आती है, जिसको जो पढ़ी है इनको पढ़ाना, उसके पास भेज देते। लेकिन रिसर्च कहती है नहीं, इस बच्चे को वो टीचर पढ़ाए और रेगुलर टीचर भी पढ़ाए और ये बच्चा क्लास में बाकी बच्चों के साथ रहकर सीखे। है ना अजीब बात, लेकिन ये मैं नहीं कह रही, ये आप नहीं सुन रहे, ये हमारी रिसर्च कहती दुनिया भर, दैट व्हेन चिल्ड्रन विद डाइवर्सिटी स्टडी टुगेदर द परफॉर्मेंस ऑफ एवरी चाइल्ड इंप्रूव्स। जब भिन्नता के साथ बच्चे एक साथ पढ़ते हैं, हर बच्चे की परफॉर्मेंस में सुधार होता है। पॉइंट नंबर वन। पॉइंट नंबर टू, जब हम भिन्नता को लेकर पढ़ाने की चेष्टा करते हैं तो हम बेटर प्रोफेशनल्स बनते हैं, हम अच्छे टीचर एडुकेटर बनते हैं, हम अच्छे इवैल्यूएटर बनते हैं, हम अच्छे स्कूल प्रिंसिपल बनते हैं, हम अच्छे टीचर बनते हैं। ये दूसरी बहुत महत्वपूर्ण बात रिसर्च कहती। तीसरी बात रिसर्च कहती है कि जब हम इंक्लूसिव पेडागॉजी और इंक्लूसिव एजुकेशन को प्रमोट करते हैं स्कूलों में तो हमारी सोसाइटी भी इंक्लूसिव होती है। सो इंक्लूसिव स्कूल्स लीड टू इंक्लूसिव सोसाइटीज। ये तो तीन मैंने आपको निचोड़ रिसर्च का बताया 2:50 पर, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये है असली निचोड़, हम क्यों कहते हैं इंक्लूसिव एजुकेशन पर हमें समझना चाहिए इस कॉन्सेप्ट को और इसको। ये है असली बात। इंपॉर्टेंट रिसर्च कंक्लूजन विच डिस्क्रिप्शन ऑफ इंक्लूसिव एजुकेशन, ये हमारा आर्टिकल 17 ऑफ RPWD Act यही चीज कह रहा है जो अभी आपको दिखाई जा रही है। वो कहता है कि इंक्लूसिव एजुकेशन इज अ सिस्टम ऑफ एजुकेशन वेयर इन स्टूडेंट्स विद एंड विदाउट डिसेबिलिटीज लर्न टूगेदर and the system of teaching and learning is suitably adapted to meet the learning needs of different types of students with disabilities. This is what the act is saying. और मेरा विजुअल क्या कह रहा है आपको, कि आपको एक ट्रे है जिसमें अलग अलग शेप्स बनी, अलग अलग शेप्स सिग्निफाई अलग अलग तरह के बच्चे, तो आपको बच्चों को नहीं बदलना है, बच्चों का दोष नहीं उभार के लाना है, आपको अपना पढ़ाने की विधि, अपनी इवैल्यूएशन की विधि, अपने टीचिंग मटेरियल, टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स, उनको बदलना है ताकि ये सब बच्चों को आपके क्लास में इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले। आप जब कोई भी
कंटेंट बनाए तो आप ये सोचकर बनाए कि वहां पर चिल्ड्रन विद डिफरेंट एबिलिटीज, चिल्ड्रन फ्रॉम डिफरेंट होम बैकग्राउंड्स, एज, जेंडर सब होंगे, तो तब और किस तरह मैं अपने सिस्टम को फ्लेक्सिबल बनाऊं। सो रिमेंबर चिल्ड्रन आर डिफरेंट, वी नीड टू चेंज द सिस्टम टू फिट द चाइल्ड, नॉट द चाइल्ड टू फिट द सिस्टम। ओके, ऑल चिल्ड्रन कैन लर्न, इसका ये भी प्रिमाइस है कि दुनिया में जो भी बच्चा आया है उसको सीखने की सीखना आता है, हमें उसको सिखाना जिस तरह वो सीखता है आना चाहिए। अगर हमें नहीं आता उसको सिखाना तो वी हैव नो राइट टू कॉल द चाइल्ड अ प्रॉब्लम। एक्चुअली देर आर थ्री फिंगर्स दैट पॉइंट एट अस, वी आर द प्रॉब्लम फॉर द चाइल्ड, नॉट द चाइल्ड अ प्रॉब्लम फॉर द सिस्टम। नेक्स्ट वन, इन मेनी कंट्रीज द वर्ल्ड ओवर अभी भी फोकस डिसेबिलिटी पर है, लेकिन हमारी पॉलिसी इज वेरी फार फॉरवर्ड लुकिंग। इट टॉक्स ऑफ जो अभी मैंने बताया इंक्लूजन एंड इक्विटी की जिक्र बहुत स्ट्रॉन्गली बार बार हो रही है पॉलिसी में, एंड इट टॉक्स अबाउट प्रोवाइडिंग इक्वल अपॉर्चुनिटीज टू ऑल दीज डाइवर्स लर्नर्स। इंक्लूजन, नेक्स्ट स्लाइड, इंक्लूजन इज अ पॉलिसी, इज अ प्रोसेस, नॉट एन इवेंट। मंडे मॉर्निंग से आपके स्कूल्स इंक्लूसिव नहीं होंगे। ओके, आपको बहुत परिश्रम करना होगा कि आप जो भी बैरियर्स हैं पार्टिसिपेशन के उनको आप मिनिमाइज करें एंड फाइनली रिमूव करें। और बहुत जरूरी है समझनी, बिकॉज इक्विटी और फेयरनेस। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज, लेट्स रिमेंबर दैट चिल्ड्रन लिव टू नर्चर एन इंक्लूसिव सोसाइटी एंड एवरी। सो और अच्छी डिस्क्रिप्शन की आप समझकर अब अपना जो भी टेक्नोलॉजी का यूज है इस पर बेस करके फाउंडेशन को पर आप अपनी बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करें। आई एम सॉरी इफ द वॉइस इज ब्रेकिंग एट योर एंड, ऑल्सो ट्राई टू सी कि आपका इंटरनेट कनेक्शन ठीक हो। हमारा यहाँ पर बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज, please look at this visual in the next slide. It further explains the concept of inclusive education. I'm sorry if my voice is not clear, it's the internet at fault. Sometimes sessions will get a little disturbed because of internet connections. Let's remember we are a diverse country with diverse internet efficiency. I hope the concept of inclusive education and equality and equity ka farak aapko is visual se clearly samajh aa gaya. Next one please. Ye ek bahut important resource pack hai jiska abhi visual aayega aapke paas. Wo isse aapko agar apni samajh badhani hai is ke bare mein, आप प्लीज यू कैन, ये फ्री है, डाउनलोडेबल है एंड इजी टू यूज। नेक्स्ट वन, ये मैं एक रिसोर्स आपको बताकर जा रही हूं। ये कॉन्सेप्ट ऑफ इंक्लूजन को समझने के लिए एक बहुत अच्छा स्लाइड है। नेक्स्ट प्रेस करिए, देखिए क्या होता है। अच्छा वो नहीं, अगर आप उसको सिस्टम पे चलाएंगे तो वो सब मर्ज कर जाते हैं ये गोले और ऊपर वाली लाइन में आ जाते हैं, विच एक्सप्लेन्स टू यू व्हाट चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स नीड। नेक्स्ट वन प्लीज, दिस आल्सो इज अ फोकस्ड, नेक्स्ट स्लाइड, दिस द नेक्स्ट वन, लेट्स रिमेंबर कि जो भी हम करें
हम बच्चों की खुशी ना उनसे छीने, एंड ऑल फॉर द चिल्ड्रन, फॉर ऑल द चिल्ड्रन, दैट्स अ फोकस. नेक्स्ट वन, वी शुड नॉट लूज साइट ऑफ. ये एक बैनर पोस्टर बनाकर अपने रूम में लगा लीजिए, जिससे आप क्लियरली इंक्लूजन का एसेंस सबको समझा सकें. नेक्स्ट वन प्लीज. लेट्स नाउ लुक एट द यूडीएल एंड वी विल देन थिंक अबाउट हाउ वी कैन मेक आवर मटीरियल एक्सेसिबल फॉर ऑल. नेक्स्ट वन प्लीज. व्हाट आर द प्रिंसिपल्स ऑफ यूडीएल? If you look at this visual closely, you will see that the non-UDL and the UDL telephone booths, sab, agar hum inko closely dekhen, aap ekdam se kahenge ki madam UDL wala bilkul sahi telephone booth bana hai. Because isme humne bhinnata ko एकदम से विजिबल नहीं किया. नॉन यूडीएल में जो लड़की व्हील चेयर पे बैठी है और जो लंबा लड़का उसके पीछे खड़ा है, ये बहुत स्पष्ट हो रहा है कि वो उसके लिए अलग टेलीफोन बूथ बनाया गया. लेकिन यूडीएल में आप देखेंगे कि तीनों बूथ्स एक ही साइज के, एक ही तरह के हैं और लंबा छोटा व्हील चेयर यूजर सभी उसको एक्सेस कर सकते. ये है एसेंस यूनिवर्सल डिजाइन ऑफ लर्निंग अप्रोच का. आपको जो भी मटेरियल बनाना है उसको आपको यूडीएल बेस्ड बनाना है. बिकॉज आप और मैं जानते हैं कि नो सिंगल वन साइज फिट्स ऑल. आपको शुरू में ही मैंने बताया था कि चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स के लिए हमें कस्टमाइज करना पड़ेगा करिकुलम. हमें अपनी टेक्नोलॉजी क्लासरूम में जो टीचिंग मेथोडोलॉजी है और जो टेक्नोलॉजी का यूज है उसको भी कस्टमाइज करना. सो वेरी क्लियरली दिस स्लाइड टेल्स यू कि यूडीएल समझने के लिए और समझाने के लिए इसमें सब कुछ मैंने दिया कि आपको कस्टमाइज करना पड़ेगा अकॉर्डिंग टू इंडिविजुअल नीड्स. हमारा लीगल एक्ट भी नहीं अलाउ करता, हमारी पॉलिसी भी नहीं. सभी कहते हैं कि जो भी मटेरियल बनाओ वो एक्सेसिबल बनाओ और सब बच्चों के लिए बनाओ और यूडीएल बेस्ड बनाओ, जैसे मैंने ये आपको दिखाया. नेक्स्ट वन. यूडीएल का और समझने के लिए ये तीन बच्चों की स्टेटमेंट्स को जरा पढ़ लेते हैं जल्दी से और हम फिर समझेंगे कि तीनों का राइट एक्चुलाइज करना हमारा काम है. जब हम डिजिटल टेक्नोलॉजी का यूज करें या ई कंटेंट बनाएं, हम याद रखें कि एक बच्चा कहता है कि मुझे तो पिक्चर से समझ आता है, दूसरा कहता है अरे मुझे पिक्चर से नहीं, मुझे तो कोई जब जोर से पढ़ के लेसन पढ़ा दे सुना देता है ना, तब मेरे को अच्छा समझ आता है. अब आप समझे जो रीड अलाउड सीरीज होती है कितनी अच्छी होती है, टेक्स्ट टू स्पीच का कितना महत्व है. क्यों? क्योंकि एक बच्चा कहता है कि मैं तभी अच्छा सीखता हूं जब मेरे को सुनने को मिले, सिर्फ पढ़ने को नहीं. और एक बच्चा और कहता है कि मुझे तो तभी अच्छा लगता है जब मैं जो भी लिखा है उसको खुद एक्सपेरिमेंट करके करके फिजिकल फॉर्म में उसको टेस्ट करके समझ लूं. तो अब इन तीनों बच्चों का राइट है कि वो इस तरह पढ़ें. हमें उनको पढ़ाने की विधियों को इस तरह मॉडिफाई करना है कि हम इन तीनों की नीड्स को केटर कर सके और उनकी स्ट्रेंथ्स, इंटरेस्ट और नीड्स के हिसाब से और उनकी बैकग्राउंड के हिसाब से हम उनको वैरायटी दें. ये ही यूडीएल का बेस है. नेक्स्ट वन. UDL approach जब हम यूज करेंगे, हम बच्चों की भिन्नता सीखने की को रिस्पेक्ट करते हैं. चिल्ड्रन लर्न इन यूनिक वेज
And this is not what I'm saying. This is what research-based evidence is saying. So we need to respect that, and we need to remember this when we are making material natural. We have to ensure the zyada se zyada unko minimize kar sakte hain, aur yehi hamari koshish rehni chahiye. Next one, please. अब चल रहा है मैं यूडीएल के प्रिंसिपल्स नेक्स्ट स्लाइड में बताई हैं, वो आप देख सकते हैं बाद में भी, वो आप जानते भी हैं. मोस्टली टीचर एजुकेटर्स यू हर्ड अबाउट मल्टीपल मींस ऑफ रिप्रेजेंटेशन, एक्शन एंड एंगेजमेंट. ये प्रिंसिपल्स को हमें फॉलो करना है. हमें बच्चों को मटेरियल ब्रेल में देना है, डिजिटल टेक्स्ट देना है जिसमें वो एनलार्ज भी कर सके. अगर 12 नहीं पढ़ सकते तो 46 बड़ा कर दे पिंच आउट करके, और 46 को 28 पे ले आए, और कलर कंट्रास्ट बदल सके. कुछ अगर टेक्स्ट लिखा हुआ है, ऑन प्रेसिंग अ बटन दे शुड बी एबल टू कन्वर्ट टेक्स्ट टू स्पीच. कोई भी अगर वीडियो दिखा रहे हैं तो उसमें क्लोज कैप्शंस होने चाहिए. उनको बच्चों को ऑडियो विद ट्रांसक्रिप्ट मिले, वो इसको जानना बहुत जरूरी है. बिकॉज हम अब कह रहे हैं कि जो भी तरीका हम अडॉप्ट करें पढ़ाने में, हम मल्टीपल मींस ऑफ रिप्रेजेंटेशन दे बच्चों, हम बच्चों को अलग अलग अपने आप को एक्सप्रेस करने के तरीके उनके लिए होने चाहिए. अगर वो कुछ पेंट करके हमें अपना आंसर देना चाहें, वो भी पेंट ब्रश से अवेलेबल होना चाहिए. अगर वो वीडियो बनाकर, कॉमिक स्ट्रिप बनाकर, असिस्टिव टेक्नोलॉजी को कर कर हमें अपने रिस्पॉन्सेस देना चाहें तो भी दे सकते हैं. कि रोट मेमोरी से सीखा और उतार दिया पेपर पे, वो ही मीडियम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं होना चाहिए. और साथ ही साथ ये भी कहता है कि हमें उनको फीडबैक देना भी इक्वली इम्पॉर्टेंट. और बच्चों को अलग अलग विधियां हमें चुननी पड़ेंगी जिससे उनको हम एंगेज रखें. ये भी सुबह के इनॉग्रेशन में एंगेजमेंट की बात भी प्रोफेसर अमरिंदर बेहरा ने की थी कि लर्निंग एनवायरमेंट शुड बी एंगेजिंग. Technology can help to make it engaging. Next one, please. अब हम जब हम डिजाइन की बात करेंगे डिजिटल इनिशिएटिव्स को चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स की बनाने के लिए, तो हम अपने एनसीईआरटी के एक्सपीरियंस को आपके सामने लाएंगे जिसमें हमने यूडीएल का इस्तेमाल किया है और हमने इंक्लूसिव एजुकेशन के प्रिंसिपल्स को अडॉप्ट करके हमारी रीडिंग सीरीज थी एक बरखा रीडिंग सीरीज फॉर ऑल, उसका हमने इस्तेमाल करकर उसको हमने सबके लिए एक्सेसिबल बनाया. वो कैसे एक्सेसिबल बनाया, कैन यू सी द विजुअल, आई होप यू कैन. इसका डिजिटल फॉर्म एनसीईआरटी की वेबसाइट पे है जिसमें जो भी मैंने अभी बातें की एक्सेसिबिलिटी की, वो आपको इसके डिजिटल वर्जन में मिलेंगी. इसका प्रिंट वर्जन भी है जिसको हमने सबके लिए एक्सेसिबल बनाया है किताबों को. डिजिटल वर्जन की क्या खासियत है वो मैं अभी आपको नेक्स्ट स्लाइड में बताऊंगी, और कैसे हमने जो इसमें से सीखा उसको हम टेक्स्ट बुक्स में लेके गए, कैसे टेक्स्ट बुक्स को एक्सेसिबल बनाया, उस पर हम ध्यान देंगे. ताकि जब अब आप अपने स्टेट्स में काम कर रहे हैं, आप अपने मटेरियल को एक्सेसिबल बनाइए और डिजिटल उसको वर्जन्स में साथ साथ बनाएं.
ई कंटेंट को जब आप बनाए तो वो एक स्टैंडर्ड की होनी चाहिए. यू कैन नॉट जस्ट अपलोड ऑन दीक्षा एनीथिंग एंड एवरीथिंग दैट अ पेरेंट में मेक और अ टीचर में मेक. इट मे बी अ वेरी गुड फर्स्ट अटेम्प्ट बट इट हैज टू मीट सर्टन स्टैंडर्ड्स. वो स्टैंडर्ड्स क्या है वो मैं अब डिस्कस करूंगी. और किस तरह की असिस्टिव टेक्नोलॉजी लो मिडिल और हाई हम यूज कर सकते हैं फॉर हेल्पिंग दिव्यांग जन लर्न विद अदर चिल्ड्रन इज वॉट आई एम गोइंग टू फोकस इन द नेक्स्ट 20 मिनट्स सो दैट यू गेट अ टोटल पिक्चर ऑफ हु आर दीज चिल्ड्रन एंड वॉट आर देयर नीड्स and how will you use technology to help them learn as per their potential. सबसे पहले जानने की जरूरत है कि digital accessible क्यों बनाना है और accessible digital textbooks क्या है. हमारी World Blind Union कहती है कि 95% ऑफ जो भी हमने पब्लिश करते हैं वो लॉक्ड है इन प्रिंट फॉर्म. और हमारे डिसेबल्ड बच्चे, ब्लाइंड बच्चे, लो विजन बच्चे, डिसलेक्सिक बच्चे, उन बच्चे, वो बच्चे जिनको मोबिलिटी की इम्पेयरमेंट्स हैं, वो प्रिंट मटेरियल को इफेक्टिवली नहीं यूज कर सकते. इन अदर वर्ड्स वो उनके लिए एक्सेसिबल नहीं है. क्या बोला मैंने? 95% ऑफ ऑल पब्लिश मटेरियल ग्लोबली इज नॉन एक्सेसिबल. कितना बड़ा काम है आप सोचिए कि एक किताब को डिजिटल बॉर्न डिजिटल हो ताकि वो बॉर्न एक्सेसिबल हो जाए. ये जो अभी मैंने बोला वॉट इज बॉर्न एक्सेसिबल एंड बॉर्न दिस इज वॉट यू हैव टू अंडरस्टैंड वेरी क्लोजली इज एक्सेसिबिलिटी एंड हाउ डू वी मेक आवर एक्सेसिबल फॉर ऑल. सो प्लीज रीड दीज इंफॉर्मेशन. एक्सेसिबिलिटी एक्सेसिबिलिटी की बात करते हैं हम बट एक्सेसिबल क्या है और कैसे बनाए ये जानना बहुत जरूरी. नेक्स्ट वन ये है स्लाइड. मैंने इसका टाइटल दिया है हाउ डू वी डिफाइन एक्सेसिबल. अब कहा कि मेरी किताब एक्सेसिबल हो गई एक बच्चे के लिए तो मैंने क्या क्या फीचर्स उसमें डालने हैं. सुबह अमरिंदर जी ने कहा था कि हमारी क्लारा एक्सेसिबल बनाना भी हमारा काम बहुत जरूरी है. केवल लैंग्वेज डाइवर्सिटी को डील नहीं करना जो मैंने अभी डाइवर्सिटी की बात की उन डाइवर्स लर्नर्स के लिए भी हमें मटेरियल एक्सेसिबल बनाना है. अब एक्सेसिबल जब हम बनाएं तो बच्चा उस मटेरियल में नेविगेट कर सके, उस मटेरियल को समझ सके. उसको अगर विजुअल नहीं दिखता तो उसको अल्टरनेटिव मोड से वो उसको समझ सके. अगर वो उसको फोकस करने में दिक्कत है तो जो भी हम बनाए उसकी अटेंशन स्पैन के अनुरूप होना चाहिए. क्या एक ब्लैक बॉर्डर बाहर दे दे उससे हेल्प होगा उसको एक कंसंट्रेट करने को एक विजुअल को सोचने की बात. ऑब्वियसली आप सब बोलोगे यस मैम. अगर एक हमने कोई भी विजुअल है उसको एक थिक बॉर्डर दे दिया काले रंग का तो वो स्टैंड आउट होगा. अब ये हमने अपने मटेरियल को बनाते वक्त रिसर्च बेस्ड भी एक्सेसिबिलिटी का एक फीचर ये बनाया कि हम जो भी बनाए उसको क्लियर कंट्रास्ट में दें बैकग्राउंड और फोरग्राउंड का. जैसे अगर हम टेक्स्ट लिख रहे हैं येलो पर ब्लैक अगर हम दें तो बच्चों को बेहतर दिखेगा. और टेक्नोलॉजी से अब हम
फटाफट बदल सकते हैं। किताब का पेज येलो हो जाएगा, टेक्स्ट ये ब्लैक हो जाएगा। अब ये जो जादू हुआ उससे सब बच्चे उसको पढ़ने में उनके लिए सहूलियत होगी, और जो बच्चे अच्छा पढ़ सकते हैं वो उनको भी एक दूसरा वैरायटी मिलेगी। सो इसलिए ये जो बातें मैं आपको कह रही हूँ ये बहुत ध्यान से सुनिए और समझिए कि हम अपने मटेरियल को एक्सेसिबल कैसे बनाएं। नेक्स्ट वन प्लीज। मैंने दो फीचर्स की बात की, एक मैंने विजुअल को ब्लैक बॉर्डर देने की बात की, एक मैंने कलर कंट्रास्ट ठीक से देने की बात। थोड़ी देर के लिए सोचिए, बच्चे किताबें पढ़ रहे हैं, वो वर्ड्स मिस कर देते हैं पढ़ते वक्त, वो लाइन मिस कर देते हैं पढ़ते वक्त। अगर हम लाइन की शुरू में एक ग्रीन डॉट डाल दें और लाइन के एंड में एक रेड डॉट डाल दें तो ये बहुत सारे बच्चों के लिए जो हमारे साथ क्लास में बाकी बच्चों के साथ पढ़ते हैं उनके लिए ये बहुत सहूलियत होगी। किस चीज की? उनको पता है लेफ्ट टू राइट पढ़ना है। उर्दू स्क्रिप्ट नहीं पढ़ाने की बात करें, मैं इंग्लिश हिंदी मराठी जो लेफ्ट टू राइट जाता है उसकी बात करती हूँ। गुरुमुखी भी लेफ्ट टू राइट जाता है। तो एक छोटा सा बिंदु रेड डॉट एंड ग्रीन डॉट हेल्प्स चिल्ड्रन नो दिस इज वेयर आई स्टॉप, दिस इज वेयर आई स्टार्ट। When they move in the page, they will not miss a line. And आपको सर पे हमेशा नहीं खड़ा होना कि कहने के लिए उंगली रखो पढ़ो लेफ्ट टू राइट। वो जो टीचर बार बार कहती है बच्चे की सेल्फ कॉन्सेप्ट पे नेगेटिव असर करता है। बच्चे को लगता है मैं टीचर की उम्मीद के अनुसार नहीं पढ़ रहा। तो इट गिव्स द चाइल्ड फ्रीडम एंड दिस इज व्हाट वी कॉल मेकिंग रीडिंग एक्सेसिबल। इस तरह की छोटी छोटी बातें आपका डिजिटल मटेरियल को सबके लिए एक्सेसिबल बनाएगी। तो आपको जो भी मटेरियल आप अपलोड करवा करने की के लिए दें दीक्षा पे उसके एक्सेसिबिलिटी टेक्निकल स्टैंडर्ड से बिल्कुल वो पूरा होना चाहिए। और हमारी ई पाठशाला को भी आप अगर जाकर सीआईटी की वेबसाइट खोलें तो उसमें डिजिटल टेक्स्ट बुक्स हमारी सब अवेलेबल है। डिजिटल टेक्स्ट बुक्स आर नॉट नेसेसरली एक्सेसिबल टेक्स्ट बुक्स, दे आर ओनली इन डिजिटल फॉर्म। यू हैव टू वर्क टुवर्ड्स मेकिंग देम एक्सेसिबल फॉर ऑल। नेक्स्ट वन प्लीज। जब हम कोई भी मटेरियल जो मैंने बात की थी शुरू में आपको बताया था कि ई कंटेंट गाइडलाइंस एमओई की वेबसाइट पर हैं और एनसीईआरटी की वेबसाइट पे हैं जिससे आप मटेरियल एक्सेसिबल बना सकते हैं बच्चों के लिए। उसमें हमने जिक्र किया है कि जब भी कोई मटेरियल बने वो हर बच्चे को परसीवेबल होना चाहिए, हर बच्चा उसको ऑपरेट कर सकता होना चाहिए, डायरेक्शंस बिल्कुल सिंपल होने चाहिए, बच्चों को समझ आना चाहिए कंटेंट। कभी भी इंस्ट्रक्शंस को बहुत लंबा लंबा मत बनाइए, मेक देम बुलेट पॉइंट्स में कलरफुल, मिनिमम वर्ड्स, क्लियर डायरेक्शंस। और जब कोई नई चीज बच्चे यूज करते हैं हम भी यूज करते हैं, हमें हाउ टू यूज अगर एक शीट मिल जाए तो बहुत अच्छा लगता है ना। तो इसी तरह जब आप कोई भी मटेरियल बनाए ई कॉन्टेंट, याद रखिए बच्चों को क्लियर इंस्ट्रक्शन एंड हाउ टू यूज जरूर दीजिए। चिल्ड्रन शुड बी एबल टू अंडरस्टैंड एंड कॉम्प्रीहेंड द कंटेंट एंड द वेरियस ऑपरेशंस जो आप यूज करें। और केवल डेस्कटॉप का मटेरियल मत बनाइए, डेस्कटॉप, लैपटॉप, स्मार्टफोन, अलग अलग जो फॉर्म्स हैं, चिल्ड्रन शुड बी एबल टू एक्सेस द मटेरियल ऑन अ वाइड रेंज ऑफ डिवाइसेस, तभी एक मटेरियल रॉबस्ट होता है। और ये प्रिंसिपल्स हैं एक्सेसिबिलिटी के। क्या है प्रिंसिपल्स? परसीव कर सकते होना चाहिए बच्चों को, ऑपरेबल होना चाहिए, अंडरस्टैंडेबल होना चाहिए और रॉबस्ट होना चाहिए। तो ये चार बिंदुओं पर हमेशा ध्यान रखिए जब आप अपना मटेरियल
एक्सेसिबल बनाने की कोशिश करें सभी बच्चों के लिए, तौर पे चिल्ड्रन विद डिसेबिलिटी। हमेशा याद रखिए कि पेडागॉजी, कंटेंट एंड टेक्नोलॉजी, ये हमने अपनी गाइडलाइंस में बहुत विस्तार से इसका वर्णन किया है, ये शुड बी दे शुड बी इंटरवोवन, तभी बच्चा खुशी खुशी पढ़ेगा। आप टेक्नोलॉजी का यूज कर सकते हैं, पेडागॉजी का यू अच्छी पेडागॉजी चुन सकते हैं, अच्छा कंटेंट यूज कर सकते हैं, बट यू एज अ टीचर का कोई तोड़ नहीं है। मैं अभी भी देखिए पूरे सेशन में आई एम देयर एज अ टीचर, यू आर देयर एज अ लर्नर, बट टेक्नोलॉजी कम्स इन द वे। सो इफ इट वॉज फेस टू फेस इट वुड बी डेफिनेटली मोर प्रोबेबली मोर कॉम्प्रिहेंडेबल, बट वी हैव कवर्ड अ लार्ज नंबर थ्रू दिस टेक्नोलॉजी एंड as Induji said in the morning, we have to cover that many hours for training and we have to find different modes in order to reach you all. Lekin human beings are not replaceable. Please remember to tell your teachers ki koi bhi material jab banaye ye mat soche ki wo bachcho ko dekar 2 mahine ki chutti pe ja sakte, nahi, aap material acha bana sakte hain lekin teacher ka role never ends. Next one, please. Let's remember that the guidelines are available on the MOE website and are downloadable very easily without any cost. Aapko apni identity nahi batane ki zarurat. You can download this material, print it and use it, please. Aur academic and non-academic content ko dono cover karta hai. Kyunki hamare children with special needs have other needs also which are beyond academic. So self-help skills वगैरह को भी ये guidelines में हमने reference दिया है for intellectually challenged children and children on the autism spectrum disorder spectrum. Next one. हम अब next skip कर. ये हमारे जो अभी मैंने slide दिखाई है ये चाबी है खजाने की, और ये खजाना जब मिल गया आपको तो आपको कुछ और नहीं चाहिए, सीआईटी के एंड एनसीईआरटी के इनिशिएटिव्स इन डिजिटल टेक्नोलॉजी फॉर प्रोवाइडिंग एक्सेसिबल डिजिटल कंटेंट फॉर द स्कूल करिकुलम, ये सब आप एक्सप्लोर करिए, आपको इनमें जैसे मैंने कहा ये खजाना है, खुल जा सिम सिम आपके को दे दिया हमने। नेक्स्ट स्लाइड, ये मैंने थोड़ा सा आपको दिखाया था, ये भी खुल जा सिम सिम का ही पार्ट है। हमने अपनी रीडिंग सीरीज को एक्सेसिबल बनाने से एक्सेसिबिलिटी को समझा एनसीईआरटी में, इसको समझने के बाद ये समझ को लेकर हम टेक्स्ट बुक्स में आए हैं, वो भी मैं थोड़ा सा आपको नेक्स्ट 5 मिनट्स में बताने की कोशिश करती हूँ। मगर इस स्लाइड का मकसद ये है कि छोटी उम्र में आप बच्चों को कैसे इंक्लूसिव एजुकेशन के लिए प्रिपेयर कर सकें, ये एक एक्सपेरिमेंट उसके लिए भी है, क्योंकि ये डिजिटल टेक्नोलॉजी में जब बच्चे एक्सेस करते हैं ये किताबें, वो ये भी सीखते हैं कि साइन लैंग्वेज का एक वीडियो उनको इंट्रोड्यूस कर रहा है कहानी, और बगल में एक रेगुलर वीडियो है जो भी इंट्रोड्यूस कर रहा है कहानी, तो बच्चे ये समझते हैं ग्रुप में बैठे कि साइनिंग इज नेचुरल फॉर्म ऑफ लैंग्वेज। ये समझ जब 6-7 साल की उम्र में पड़ती है तो अप्रोच टू इंक्लूजन बहुत अलग तरह की है। ये भी याद रखिए कि जब आप मटेरियल बनाए कोशिश करिए इंक्लूजन की नींव हम बचपन में ही डाल दें, ताकि एटीट्यूडनल इश्यूज आए ही नहीं। जो बड़ों की एटीट्यूड्स, हम बोलते हैं शब्द सूरदास, तभी बच्चे एक दूसरे को छेड़ कर कहते हैं तुम सूरदास हो, तभी बच्चे कहते हैं लंगड़ा। अगर मैं शब्द लंगड़ा नहीं यूज करूं, मैं पागल नहीं यूज करूं, मैं सूरदास नहीं यूज करूं, तो बच्चे भी नहीं करेंगे। ये कहानियों से ये मैसेज भी जाता है।
एक कहानी का नाम है इसमें छुपन छुपाई। उदाहरण के लिए मैं आपको बताती हूँ कि जब बच्चे इसका डिजिटल वर्जन खोलते हैं, कौन सी कहानी, छुपन छुपाई, तो छुपन छुपाई की कहानी में आता है इंट्रोडक्शन। हम सब बहुत से खेल खेलते हैं, कुछ घर के अंदर कुछ घर के बाहर। आज बबली और जीत छुपन छुपाई खेल रहे हैं। जीत गिनती गिनता है, बबली और उसकी सहेलियां छिपती हैं। पढ़ते हैं कहानी छुपन छुपाई, देखते हैं कौन किसको ढूंढता। कितनी सहेलियां बबली की कहां छुपती है। अब जब ये इंट्रोडक्शन एक ब्लाइंड बच्चा सुनता है, तो उसने कभी भी छुपन छुपाई नहीं खेली, लेकिन उसको छुपन छुपाई गेम का समझ आ गया। गेम कैसी होती है, गिनती गिनते हैं, ढूंढते हैं, कहानी में कोई छुपेगा कोई ढूंढेगा। अब ये जब मैंने इंट्रोडक्शन दी, तो मैंने छुपन छुपाई की कहानी को भी इक्वल अपॉर्चुनिटी दे दी पढ़ने के लिए सब बच्चों को, इररिस्पेक्टिव ऑफ वेदर दे आर ब्लाइंड और साइटेड। दिस इज द मीनिंग ऑफ प्रोवाइडिंग एक्सेसिबल कॉन्टेंट फॉर ऑल चिल्ड्रन। बहुत बारीकी से सोचना पड़ता है हर चीज को, ऐसे ही नहीं सबके लिए एक चीज बनती। सब बच्चों की नीड्स के लिए मटेरियल बनाने के लिए दीजिए जो आपने बनाया, और दोस्तों को क्रिटिकली अप्रेज करते उन कमेंट्स को लीजिए, समझिए। कुछ भी बनाकर आप लोग इज नॉट मेकिंग एक्सेसिबल मटेरियल। वी हैव वर्कड ऑल ओवर द कंट्री विद मेनी थाउजेंड्स ऑफ चिल्ड्रन टू डिसाइड ऑन हाउ टू मेक बरखा सीरीज एक्सेसिबल। इस लर्निंग को हम टेक्स्ट बुक्स में लेकर गए और हमने अपने चैप्टर्स किताबों के एनसीईआरटी के, ये इसमें नेक्स्ट स्लाइड में आपको बरखा सीरीज की डिजिटल फीचर्स के बारे में बताया है। ये हमारे वेबसाइट पे अवेलेबल है, थोड़ी सी देर में आ गया। ये इसके फीचर्स हैं, हाउ टू यूज पेज है, एनलार्ज हो जाना, छोटा होना, साइन लैंग्वेज, फ्लैश कार्ड, डिफिकल्ट वर्ड्स के पाओगे तो नेक्स्ट पेज में जाने के लिए अपने आप जाएंगे पेज। अब अगर एक बच्चा मानसिक रूप से स्लो है और वो भूल गया कि पेज टू पे मैंने क्या पढ़ा था और अब पेज छह पे है, तो एरो को फॉलो करके वो वापस पेज टू पे पहुंच सकता है बिना किसी को बताए कि मैं भूल गया था, मुझे वापस पेज टू पे जाने की जरूरत है। इससे आपने बच्चे की इज्जत का मजाक नहीं उड़ाया सोचने की शक्ति का, और बच्चे को सेल्फ लर्निंग की अपने आप आदत आई। ये है मटेरियल बनाना जिसमें रिस्पेक्ट करना कि बच्चों की भिन्नता होगी। कुछ बच्चे तेजी से पेजेस एरो पे जाके फ्लिप करके पढ़ लेंगे, कुछ स्लोली चलेंगे, कुछ वापस जाना चाहेंगे ताकि वो कैच अप कर सके और तब समझ सके। ये छोटा सा फीचर एक बात है, इस तरह की कौन सी चीजें आपके मटेरियल को ज्यादा एक्सेसिबल बनाएंगी। इस लर्निंग को हम अपने चैप्टर्स में, जैसे मैंने कहा, किताबों में लेकर गए हैं, बहुत अच्छी सीख मिली है। नेक्स्ट स्लाइड, हमने इसमें एक्सेसिबल टेक्स्ट बुक्स फॉर ऑल, वो प्रोजेक्ट था एनसीईआरटी का है, और उसमें आप नेक्स्ट वन आप इसमें आइकॉन दिया है मैंने, आप उस ये ट्रायआउट के कुछ विजुअल्स हैं। आगे चलिए बरखा के, और ये एक्सेसिबल टेक्स्ट बुक्स को जो हमने एक्सप्लोर किया उसका मैंने वर्णन फॉर ऑल चिल्ड्रन। नेक्स्ट वन अभी आएगा, थोड़ा सा फिर से स्लो हो रहा है। आप ये प्रिंसिपल को याद रखिए कि हमें जो भी किताबें आप बनाकर लानी है
वो सब बच्चों के लिए होनी चाहिए. वी कैनॉट मेक बुक्स ओनली फॉर सम. वी कैनॉट मेक बुक्स केटरिंग टू ऑल चिल्ड्रन हु रीड ओनली 12 पॉइंट. वी कैनॉट मेक बुक्स विद डल कलर्स. वी कैनॉट मेक बुक्स विद विजुअल्स विच आर ब्लर्ड. दैट्स नॉट एक्सेप्टेबल एनी मोर. वी हैव बीन इंडिपेंडेंट फॉर 70 प्लस लॉन्ग ईयर्स. इट इज हाई टाइम दैट वी प्रोवाइड एक्सेसिबल material to our children. They deserve it. It is their right. The coming slides will tell you about how we have ventured into accessible material. हमने sign language videos बनाए हैं किताबों के, ताकि कहने का तात्पर्य संक्षेप में ये है कि अगर एक बच्चा किताब पढ़ रहा है, दूसरा उसी chapter को एक video form में देख सकता है, जिसमें एक teacher साइन करके उसका कंटेंट समझा रहा है. वो कंटेंट का लिखा हुआ भी आ रहा है, ऑडियो में भी आ रहा है. तो इस वीडियो से उसको इलस्ट्रेशन मिल रहा है, ऑडियो मिल रहा है, सबटाइटल्स है और साइन लैंग्वेज. इस तरह ये वीडियो सब बच्चों के लिए क्लास वन की किताब मल्टीमीडिया मोड हो गई और सबके लिए एक्सेसिबल हो गई. प्लीज स्टडी दिस journey that we have embarked on NCERT me closely. In the coming slides they will give you more information on humne kaise audio tracks bachchon ke liye banaye, kis tarah ki options diye, shuru mein kaise introduce kiya, kaise conclude kiya, kaise a glossary of difficult words bhi isi video mein humne diya hai taki bachche ko kahin aur na jana. The video is for all. It provides an option for children from text to audio video form. Next one. These are the chapters that we have attempted to make accessible. Ye hamare ek bahut well documented and applauded pehel hai NCERT mein. Isko samjhiye detail mein aur apni states ki textbooks ko accessible banane ki दौड़ में हमारे साथ इंगेज हुई है. नेक्स्ट वन. ये हमारे एनसीईआरटी की वेबसाइट पे जाइए. ई पाठशाला, ई पाठशाला मोबाइल ऐप, साइन लैंग्वेज वीडियोस, टेक्टाइल मैप बुक्स, ऑडियो बुक्स, ये सब मटेरियल अवेलेबल है. ये अदर इनिशिएटिव्स हैं जो एक्सेसिबल मटेरियल को बनाते हैं. दो ही मिनट और लूंगी नेक्स्ट स्लाइड आपको बताने के लिए कि टेक्नोलॉजी को हम असिस्टिव टेक्नोलॉजी को कैसे यूज कर सकते हैं दिव्यांग जन की लर्निंग को इजी बनाए. तीन तरह की चीजें हैं. विजुअल्स और शॉर्ट डिस्क्रिप्शंस मैंने दिए हैं, जिसमें लो लेवल के असिस्टिव डिवाइसेस, जिसको हम कहते हैं लो टेक असिस्टिव टेक्नोलॉजी, मिड टेक असिस्टिव टेक्नोलॉजी और हाई टेक असिस्टिव टेक्नोलॉजी. कैसे हम इन इक्विपमेंट्स को यूज कर सकते हैं, इजीली अवेलेबल है और मैंने आपको उदाहरण नेक्स्ट स्लाइड्स में दिया है. लेट्स रिमेंबर ये सब है अवेलेबल. वी विल रन थ्रू देम. यू नो अबाउट अ कम्युनिकेशन बोर्ड, यू नो अ पेंसिल ग्रिप, यू नो हेड पॉइंटर्स, यू नो मॉडिफाइड सिजर्स. ये सब लो टेक असिस्टिव टेक्नोलॉजी. नेक्स्ट वन मिड टेक है कैलकुलेटर, ऑडियो बुक सुनने के लिए जो आप लोगों ने भी यूज किया हुआ है, अडैप्टेड स्विचेस, इलेक्ट्रिक व्हीलचेयर्स जो बच्चों को एक्सेस देता है और एंड स्क्रीन मैग्नीफाइंग सॉफ्टवेयर, ये हाईटेक में आते हैं. स्क्रीन रीडर्स, टेक्स्ट रीडर्स, आई ट्रैकिंग डिवाइसेस जो जिन बच्चे जो नहीं पढ़ सकते वो आई की मूवमेंट से पढ़ सकते हैं. ये सब आपको हमने संक्षेप में बताया है. Finally, I will say, ये summary है, एक mind map है next, उससे भी आप summarize कर सकते हैं कि क्या आज हमने आपको बताया है. Digital technology for children with special needs, क्या क्या हमने discuss किया है. Finally, I will end by using the words of our Nobel laureate. He says, years ago, which is applicable even now, the problem is not how to wipe out difference. वो हम नहीं कर सकते, बट हाउ टू यूनाइट विद ऑल डिफरेंसेस इन टैक्ट. ये हमारा मुद्दा है
हम सब बच्चों को एक क्लास में अंडर वन रूफ उनकी डिफरेंसेस को रिस्पेक्ट कर कर कैसे पढ़ाएं, ना कि उनकी सेल्फ कॉन्सेप्ट को गिराकर और उनको हीन भावना से भरकर स्कूल से जाने का हर रोज लेबल देकर भेजें। उससे कुछ दिनों में वो हमसे ऊब जाएंगे और स्कूल छोड़ जाएंगे। इसको अरेस्ट करिए, इट इज इन योर हैंड्स एंड आवर हैंड्स। वी जॉइन हैंड्स विद यू टू इंश्योर दैट द प्रॉब्लम इज नॉट हाउ टू वाइप आउट ऑल डिफरेंसेस बट हाउ टू यूनाइट विद ऑल डिफरेंसेस इन दैट। Thank you very much. I went overboard for 5 minutes. Technology was not very kind today. So, थोड़ा सा glitch हुआ शुरू में, पर मैंने अपना जो कुछ भी बताना था आपसे share किया. I look forward to staying in touch with you, ताकि आप अपने सवाल पर lid मत डालिए, पूछते रहिए. ये PPT को और closely अपने context में समझिए. और मेरा email ID पीपीटी के शुरू में है, फील फ्री टू ड्रॉप अ मेल इफ यू हैव अ क्वेश्चन। थैंक यू वेरी मच। देर आर सम क्वेश्चंस वी आर लुकिंग, थैंक यू। हम लोग आपके क्वेश्चंस अभी लिख लेंगे और संक्षेप में वी विल हैंडल इट इन इन द कमिंग सेशंस। आई विल गिव डॉक्टर गुलशन अ शॉर्ट फीडबैक ऑन योर क्वेश्चंस. She will include it during the findings. Thank you very much.